चार धाम की पावन धरती मन को शांति दे जाए। यमुनोत्री, गंगोत्री की धारा जीवन को पावन बनाए। केदारनाथ की ऊंची राहें बद्री विशाल बुलाए। श्रद्धा, विश्वास, भक्ति लेकर हर भक्त यहाँ चला आए। सोलस्टिक्स ट्रैवल कंपनी, संग चलो जहां हर सफर सरल हो जाए। रोड हो या हेलीकॉप्टर सेवा, यात्रा सहज बन जाए। हरिद्वार से हरिद्वार तक या दिल्ली से दिव्य पहचान, हर कदम पर सेवा सुविधा, हर पल मिले सम्मान। न चिंता न कोई उलझन, बस भक्ति का हो संसार। चार धाम यात्रा सोलस्टिक्स संग बन जाए जीवन का सार। बुक नाउ विद सोलस्टिक्स ट्रैवल कंपनी, जहां हर आत्मा पाए राह।